अभी है हम एक डैम के नीचे। तो यहाँ ऊपर बहुत बड़ा पत्थर है और पीछे बहुत सारे पत्थर हैं। एंड यहाँ एक बैठने का स्पॉट भी था, तो हम इस पे बैठ चुके हैं, है ना फ्यू? यस। और फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत कांटे भी थे। कांटे। सो फ्रेंड्स ये बहुत डरावना लग रहा है। हो सकता है इसमें टाइगर और लायन हो।